हेलो एवरीवन। सूखी खांसी से तुरंत आराम के लिए सबसे पहले तो नमक का गरारा करें। सूखी खांसी में शहद तेज़ी से काम करती है। आप अपने मुंह में अदरक दबा सकते हैं। हल्दी का काढ़ा पिए, लौंग की चाय पिए, मुलेठी की चाय लें या मुंह में मुलेठी की छाल को दबा कर रखें। आपकी खांसी तुरंत कम हो जाती है। दोस्तों, मेरे वीडियो अच्छे लगे शेयर लाइक ज़रूर करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।